दोस्तों स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। कुछ दिन पहले उत्तराखंड राज्य के रुद्रप्रयाग जनपद के सिला बावण गांव के जाबर एवं झटकर तोक में बाघ ने आतंक मचाया हुआ था। जाबर में बाघ ने एक बालिका को मार डाला, जिसे उसी अगले दिन वनाधिकारियों ने मार दिया था, उस बाघ को मार दिया था। और झटकर गाँव वाले बाघ ने एक घास लेने गई महिला पर हमला कर घायल कर दिया था। गाँव वासियों ने उस बाघ को पकड़ने के लिए पिंजरा लगाया हुआ था। काफ़ी दिनों की मशक्क़त के बाद आज बाघ पिंजरे में फंस चुका है। आगे की वीडियो आप खुद देखें। घूमने के लिए जो घूम रहा है पूरा। और दबाओ टॉर्च तो यो चाहिए, तुम फोन बजा दो, फोन चार्ज पे तुम टॉर्च पकड़ो जरा। मेरे भाई दो आदमी जरा रेंजर साहब को लेके आ जरा, यहीं पे आगे वो है ना ये अगर हाथ ये और कसो अगर ये हाथ दबेगा ना तब नहीं करेगा बानर पड़ो ना भाई पहले ना 30 साइड में कसनो रहा ना, तब ये फिर ये हाथ रोल तो बात खोलना अब सभी कसो उसको और कसो। हां तब वो ये दबे तो मुंड अच्छा ते दबे त्याची बाग बा। हां तुम तो चलो गुणो इसकी गर्दन मत बांधना, तू है ना प्रेशर होने प्रेशर तो ये चीज यार यख। हां इसको करो ना मतलब क्लोज हो ना, सोचता है घुमाने मौका नहीं मिलने के बाद। हां तो वो दबा रहेगा, उसके अंदर दबा रहेगा। ये तो या मैं खड़ू या मजा लाइन मजा।